नमस्कार दोस्तों, आज बताएंगे आप सभी को कॉफडीन कफ सिरप के बारे में। तो दोस्तों, कॉफडीन सिरप महज होम्योपैथिक लैबोरेटरी से कफ के लिए बहुत ही अच्छी और इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है। तो दोस्तों, आप सभी को यूके होम्यो क्लिनिक यूट्यूब चैनल होम्योपैथिक मेडिसिन में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, कॉफडीन सिरप अगर किसी को भी मांसपेशियों में दर्द के साथ सर्दी एवं खांसी में उपयोगी है। कफ के लिए भी, नए एवं पुराने अस्थमा या श्वास कष्ट या सांस लेने में कोई दिक्कत हो तो इस कॉफडीन सिरप को उपयोग अवश्य करें। तो दोस्तों, इस सिरप को कैसे उपयोग करें? तो दोस्तों, इस सिरप को एडल्ट के लिए 10 ml दिन में 3 बार आधा कप हल्का गुनगुना पानी में मिक्स करके पीने से बहुत ही फायदा होता है। और चाइल्ड के लिए 5 ml दिन में 3 बार पीने से कफ की समस्याएं ख़त्म हो जाती है। तो दोस्तों, अगर आप मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और लाइक शेयर अवश्य करें।